समझना मुझको ऐसा वैसा। जी भैया, हम मुंबई से आए थे, हमें होलसेल में थोड़ा माल देखना है। ठीक है भैया, लो बैठो। अरे भैया, खांसी है कि मार्क्स है? मार्क्स तेरे पास होगा। हाँ ये लो, लगा लो। कहाँ से भैया इसको लेके आया है, ले जा यार। मेरे भाई यार बाहर तक छुड़वा गया। कहाँ गया? बाहर तो नहीं गया? अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब। यार